मैक्स एक वफादार गोल्डन रिट्रीवर था जो सारा के साथ जो एक रेस्क्यू वर्कर थी। पहाड़ी शहर में रहता था। मैक्स को लोगों की मदद के लिए ट्रेन किया गया था। एक दिन शदीद जलजाला आया और लोग इमारतों के नीचे दब गए। सारा अपनी टीम के साथ रेस्क्यू के लिए गई और मैक्स ने एक छोटी लड़की लैला को रबल के नीचे ढूंढ निकाला। मैक्स की बहादुरी की वजह से उसने मजीद लोगों की जान बचाई और लोगों के लिए उम्मीद का निशान बन गया। बच्चों और जलजाले के मुतासिर लोगों के लिए वो तसल्ली का सबब बना। मैक्स सिर्फ एक कुत्ता नहीं था, वो एक हीरो था जिसने साबित किया कि वफादारी और मोहब्बत दुनिया को बेहतर बना सकती है।